अकाल जी, कैसे सारे। अज साडे घर बड़ा मीह पिया सी। मौसम बहुत ठंडा होया है, काफ़ी ज़्यादा बरसात पैंदी पई है, नहर भी आई सी थोड़ी बहुत। आओ तुहानू खाना वा कैम दा पानी साडी पार्क विच भी ते मुंजी विच भी खलो गया। आ जाओ खाने तुहानू पार्क। देखो बाहर भी बड़ा पानी भर गया। साइकिल खलोता उत्थे खला रहा सी। देखो बूटे बूटियां च पानी पै गया, पूरे बूटियां च। अज पार्क विखाने देखो पार्क च कितना पानी पै गया। उस्तरी दी देखो जी कितना पानी है, बूटां में पै गया, उत्थे भी पै गया। हम पैरी खाने मुंजी छोटा जै कि साडे वेड़े च फस गया। तो साडी मुंजी पैली च भी पानी भर गया। आ सवेरे असीं पैली वाही सी, असीं सवेरे मैं भी ट्रैक्टर पर बैठा सा बस माड़ा चिर। फिर उस तो बाद ते नेरी आ गई सी, माड़ा माड़ा कणियां भी। आ जाओ देख लो पूरी मुंजी भर गई है, पैली भी भर गई पूरी। और टीलर पैडी हैरो सारा गिला हो गया। पैली भी पूरी पानी भर गया पैली च। पूरी मुंजी च भी भर गया पानी। देखो जी ना पानी भरया। अब बूटियां च भी पानी है। इत्थे पूरा पानी इकट्ठा हो गया। अब जैंकी जांदा पिया। गड्डी कोल इत्थों दी पूरा पानी भर गया। तुम देख सकते हो आप पूरा पानी भरया है। सारे रुख गिले हो गए ने। आज अंदर चलने पूरी पैली गिली हो गई है, जिन्नी को भी है सी। बाहर देखो मीह पैंदा पिया है थोड़ा थोड़ा। सामने साडा पिंड भी है, दिसदा पिया विचों कैमरे चों। मठिया बनाने पे हैं ते मैं अपनी दादी मम्मा की हेल्प करवाई है। थोड़े टाइम तक मठिया बन के तैयार हो जाएंगी। आओ तुहानू खाने मठिया किवें बनदियां ने। मैं खान लगा वा, टेस्ट करके दसने किन्नी कु स्वाद है। आ मैं बनाई बड़ी स्वाद है, तुम भी घर बनाया करो, मजा आएगा। जी वीडियो बढ़िया लगी तो लाइक शेयर कर दो, साडे चैनल भी सबसक्राइब कर लो। धन्यवाद जी।